ये लैंड रोवर की फ्रीलैंडर है और ये गाड़ी में ना इंजन साइड से आवाज़ आ रहा है। तो पहले तो मैं आवाज़ सुना देता हूँ, आवाज़ कैसी है। तो मैं करता हूँ गाड़ी को स्टार्ट। ये देखो, ये आवाज़ इसमें आ रही है। तो ये आवाज़ मैं चलो बाहर से सुना देता हूँ। ये देखो कितना गंदा आवाज़ है। तो ये जो आवाज़ है, जहाँ तक मुझे लगता है इसका ऑल्टरनेटर बेल्ट और इसका टेस्नर का आवाज़ रहेगा। लेकिन तो भी एक बार मैं खोल के इसको चेक करूँगा, डायग्नोस करूँगा किस चीज़ का प्रॉब्लम है, और ये जो भी प्रॉब्लम ना इसको अपने को सॉल्व करना है, मैं चेक करूँगा। तो कैसे क्या चेक करते हैं, कैसे डायग्नोस करते हैं, ये वीडियो हम जानेंगे और ये जो प्रॉब्लम है हम सॉल्व करेंगे। बहुत ही गंदा आवाज़ है। जब बंद करके वापस से चालू कर। स्टार्ट कर। बस रेस कर, एक्सीलरेशन कर, बस। तो आप सुन सकते हैं इसका आवाज़ एकदम ट्रैक्टर जैसा है। बस कर, एक्सीलरेशन मत कर। तो चलो खोलते हैं और ये सब प्रॉब्लम अपने को सॉल्व करना है, और जो इतना इंजन में इतना साउंड है, इतना नॉइज़ है, ये सब अपने को कम भी करना है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, मैं इसका व्हील खोल के ले लिया हूँ और यहाँ पे गोला खोल लिया हूँ, क्योंकि यहाँ से ना बेल्ट उतारने में मुझे काफी आसानी पड़ेगा। तो चलो मैं बेल्ट उतारता हूँ। और बेल्ट उतारने के बाद मैं गाड़ी को स्टार्ट करके भी देखूंगा, क्योंकि अपने को कंफर्म करना है कि एग्जैक्ट क्या प्रॉब्लम हो। तो पहले वो तो मैं कंफर्म कर लेता हूँ और उतार लेता हूँ इसका बेल्ट। तो चलो यहाँ से इसका बेल्ट निकाल लेता हूँ। और बेल्ट की मैं कंडीशन भी दिखा देता हूँ, क्या कंडीशन है। तो ये रहा इसका बेल्ट, और आप देख सकते हैं बेल्ट एकदम खत्म है। हाँ, ये देखो पूरा एक क्रैक हो गया है। तो अपने को तो ये बेल्ट रिप्लेस ही करना है। बेल्ट के साथ साथ वायरिंग वगैरह भी चेक कर लेते हैं। ये इसका क्लच है, ये भी ओके है। ये तो ठीक ही है। हाँ देखो, यही ऑयल लाए थे ना तुम, ये भी ठीक ही है ऊपर वाला, ये भी सही है। तो भी मुझे ना सीपीएस टेस्नर देखना है, थोड़ा सा टेस्नर पे डाउट जा रहा है। तो बाहर निकाल टेस्नर को। तो अभी मैं क्या करूँगा, तो ये जो टेस्नर है ना, ये देखो, ये मतलब उतना टेम्पर नहीं है जितना टेम्पर होना चाहिए। ये देखो एकदम ये ना फ्री घूम रहा है। तो अभी मैं क्या करूँगा, अपना कंफर्म करने के लिए कि आवाज़ एग्जैक्ट किधर है, ये बेल्ट और टेस्नर का ही है या इसके अलावा इंजन का या फिर टाइमिंग वगैरह का है। तो अब इसी पोजीशन पे वापस से मैं स्टार्ट करके देखूंगा। जा स्टार्ट कर। चल स्टार्ट कर। ये देखो अभी कोई साउंड नहीं है। बंद कर, बस कर, स्टार्ट कर। ये देखो एकदम साइलेंट हो गए। तो अभी इससे ना अपना ये कंफर्म हो जाता है
कि इसमें जो आवाज़ था, जो साउंड था इंजन में, वो ये बेल्ट का है और ये इसका ये टेस्नर का है। ये टेस्नर का टेम्पर ख़त्म हो गया है। बंद कर दे गाड़ी। तो अभी मैं क्या करूँगा, इसका टेस्नर और ये बेल्ट है, ये दोनों चीज़ मैं डाल दूँगा। ये दोनों चीज़ डालने से प्रॉब्लम हो जाएगा सॉल्व। तो चलो पहले तो मैं लेके आता हूँ, फिर उसके बाद चेंज करते हैं। तो अभी इसको खोलने के लिए मैं क्या करूँगा, इसका एक बोल्ट यहाँ पे दिया हुआ है, तो खोलूँगा, ये इजीली आ जाएगा टेस्नर बाहर। तो इसको भी मैं खोल लेता हूँ। हाँ, तो आप देख सकते हैं मैं इसका ईना का ये टेस्नर लेके आ गया हूँ। तो अभी ये टेस्नर हम इसमें इंस्टॉल करेंगे और फिर इसके साथ साथ और ये कॉन्टिनेटर का मैं बेल्ट ले लिया हूँ। तो अभी ये दो चीज़ हम इंस्टॉल करेंगे और इंस्टॉल करके देखेंगे जो अपना प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो रहा है नहीं। बस एक बार कैसा ना मैच कर लेते हैं दोनों। है दोनों सेम है। इसको हम लगाते हैं और लगाने के बाद देखते हैं जो अपना प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो रहा है या नहीं। क्योंकि बेल्ट उतारने के बाद जो भी साउंड था वो स्मूथ हो गया था, कोई नॉइज़ नहीं आता था। अभी ये डालने के बाद हम देखते हैं हमारा जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व होता है या नहीं। क्योंकि 99% हो जाएगा इसी में सॉल्व, लेकिन थोड़ा कैसा इंजन का ना साउंड भी थोड़ा रफ जैसा था, तो वो भी देखते हैं। पहले ये क्या है डाल के देख लेते हैं। तो ये जो है ये नया डालेंगे कॉन्टिनेंटल का। और ये जो बेल्ट है कॉन्टिनेंटल हो गया, डाइको हो गया, ये सब कंपनी का आप डाल सकते हैं। या फिर ओईएम डालेंगे तो बात अलग है, लेकिन ओईएम थोड़ा एक्सपेंसिव हो जाता है रेंज रोवर जैगवार के नाम पे। बाकी ईना वगैरह का थोड़ा सस्ता मिलता है, लेकिन दौड़ता है, चलता नहीं, दौड़ता है, अच्छा खासा चलता है। तो चलो इसको हम फिटिंग करते हैं। अभी इसको लगा दिया हूँ, इसको टाइट करते हैं। मतलब तेरी अम्मी तो बता दी मैंने। तो चलो अभी ये टाइट करके ले लिया हूँ। अब इस पे हम बेल्ट चढ़ाते हैं। तो एक चीज़ ना, रुक जा हाश में, 1 मिनट रुक जा। तो बेल्ट चढ़ाने से पहले ना एक चीज़ मैं दिखा देता हूँ। पहले जो इसका टेम्पर है ना वो दिखा देता हूँ। क्योंकि ये देखो पहले लगाने के बाद ना हिलता था, ये देखो। अब पूरी ताकत लगाता हूँ तो भी नहीं हिल रहा है, ये देखो हिल ही नहीं रहा है। हाँ, और पहले कैसा एकदम हाथ से एकदम फ्री करता था तो भी हिलता था ये टेस्नर, इसलिए ये टेस्नर रिप्लेस कर रहे हैं, ये देखो। और पहले एकदम हल्का हाथ लगा देता था पूरा टेस्नर हिलता था, उसकी वजह से इंजन में वो साउंड था, आवाज़ आता था, और उसके लिए ये टेस्नर हम रिप्लेस किए। और ये पूरी ताकत लगाने के बाद हिलता है। चलो तो जो भी है सॉल्व हो जाएगा इसी में। चल बेल्ट चढ़ा, फिर देखते हैं। तो पहले जो टेस्नर हाथ से कटाना पड़ता था, अब वही टेस्नर आप देख सकते हो पाइप से कटाना पड़ रहा है, छटक गया। तो चलो ये हो गया है एकदम टाइट। अब एक बार वापस से पाना लगा के कटा दे। कटा हाशमी, टेस्नर कटा। तो पहले तो बिल्कुल ही नहीं हो रहा है, एक बार वापस से लगाने के बाद देख हिल रहा है, नहीं हिल रहा है। बस चल, तो हो गया है अपना पूरा फिटिंग हो गया। अब गाड़ी करते हैं स्टार्ट और देखते हैं। चल स्टार्ट कर। बस आप सुन सकते हैं, देखो गाड़ी स्टार्ट है, एकदम साइलेंट हो गई। मत रेस मत कर, वापस से बंद कर, स्टार्ट कर। ये देखो कोई साउंड नहीं, एकदम स्मूथ हो गया है। वापस से बंद कर, स्टार्ट कर। बस अब देखो, तो जो भी साउंड था, नॉइस थी, इसका ये टेस्नर का था, इसमें टेम्पर नहीं था, ख़त्म हो गया था, एकदम हल्के हाथ से ये हिल रहा था। और अभी फिटिंग करते समय मतलब पाइप लगाना पड़ा अपने को, ये पाइप से फिटिंग करना पड़ा। नट पर रहता है, कोई भी गाड़ी का टेस्नर हो उसमें टेम्पर रहता ही है, क्योंकि पूरे टेम्पर पे फिर ये जो भी है का टेंशन रहता है। तो चलो 1-2 बार और करके देखते हैं। चल बंद चालू कर, बंद चालू कर, कर स्टार्ट कर। ये देखो
तो और जो जूना बेल्ट डाला और आप देख सकते हैं इसमें ना क्रैकनेस आ गया था, तो एक क्रैकनेस की वजह से ये इसका बेल्ट भी रिप्लेस करना पड़ा। तो क्या होता है ना, जब क्रैकनेस आ जाता है या फिर हार्ड हो जाता ना ये रबड़, तो इसमें आवाज़ आ जाता है। तो अपने केस में कैसा था, तो ये क्रैकनेस इसमें आ गया है, एक तो हार्ड हो गया, ये देखो ये कटने लगा था, ये कभी भी ब्रेक डाउन हो जाता था और इसकी वजह से ना आगे चल के ऑल्टरनेटर फेल हो जाता है। तो इसकी वजह से ये बेल्ट और ये टेंशनर अपन दोनों रिप्लेस कर दिए। जो भी अपना प्रॉब्लम था वो प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। जैसे ना इसका मैं साउंड आवाज़ बाहर से सुना दिया, अब एक बार ना अंदर से भी चेक कर लेते हैं। पहले कैसा काफ़ी ज़्यादा था, अब करते हैं गाड़ी को स्टार्ट। ये देखो गाड़ी स्टार्ट है और कोई साउंड नहीं अभी आ रहा है। अंदर से भी बिल्कुल नहीं मालूम पड़ रहा है कि अपना इंजन स्टार्ट है। पहले टक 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 करके आवाज़ आता था, आप सुन सकते हैं कोई आवाज़ नहीं है। वापस से मैं बंद करता हूँ, फिर स्टार्ट करता हूँ। ये बंद कर दिया, अब स्टार्ट करूँगा। ये देखो कोई साउंड नहीं है। तो जो भी था अपना ऑल्टरनेटर बेल्ट और टेंशनर का था। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन घंटी ज़रूर दबाना, ताकि मेरा हर एक लेटेस्ट अपडेट वीडियो आप तक पहुँचता रहे।